पूरा सेटअप लाया कि चलो तुसा ना भी दिल खुश होवे ये चीज़ां तक्की के रोज़ दवाइयां ना दसी के तुसा ना मुंह ना जायका खराब होई दसना, ठीक है। तो इस वास्ते चैनल की सब्सक्राइब करें ताकि असानी हिम्मत बढ़ाए, ठीक है। सब्सक्राइब करना है, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना है, शेयर लाजमी करया करो। अच्छा दूई गल मैं तुसें ये दसी दियां कि पार्ट 1 ते पार्ट 2 होसी, यानी कि कीमा पहले पकासा ज़ाहिर है अग्गी ना मसला होना, वो पार्ट 1 बनसी और दूआ जड़ा रोटी ते चटनी बनासा, ठीक है, वो पार्ट 2 होसी। लेकिन अपलोड जड़ियां नाल ही असा करी देसा ताकि तुसें मज़ा अच्छा तकनिया। ये इंशाल्लाह हफ्ते हर हफ्ते तुसें इन्हां 2 वीडियो मिली गए चेक कर सा। चलो जी आयल हो गया, सरयां तेल हो गया गरम, इसी जो मैं बाढ़ लईया दालचीनी पाई दी। अच्छा जी हुण मैं कीमा बाढ़ लगियां ए तको, इसकी मैं पहले धोई शोई कीता सी, ठीक है। हुण इसमें चंगी तरह जड़ा है पानी खुश्क करसा ताकि बाद जड़ी है ना जड़ा वक्त ब्यास ना होना ना, कई दफा असा खाने दाने बच्चे भी आने जी कीमा कच्चा है तो हाले और कुछ भी नहीं पाना इसी, बस ये हुण अग्गी थोड़ा जिहा पकड़ा रहा इसमें जिसले पानी खुश्क हो सी ते फिर इसकी मिलसा मैं उस बाद जरा प्याज श्याज थूम इसना मसाला जड़ा बासा वो कट्टी किन्ने असा कट्टने घसने असा। अच्छा जी हुण बोन लगी है प्याज, ठीक है। बाजी दिता असा प्याज ये बस हल्का हल्का नरम होसी ना, बहु इसकी जड़ा है ना ब्राउन नहीं करना। हालत तक कि तुसा माड़ी धुएं नाल, ठीक है जी। हुण मैं अदरक छिल्ला, अदरक भी तुसें पता अपनी कितनी न्यूट्रिशन वैल्यू होनी है। तको जी इसकी भी जड़ा है ना मोटा मोटा बस चुट्टा, क्योंकि कोई कीमा जड़ा शोरबे वाला तो नहीं बनना ना। अच्छा चलो जी कीमा इना पानी भी सुकी गया तो हम कड्डी किन्ने कीमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इसना कलर चेंज हो गया, ए दसो सारम साहब कलर इसना बिल्कुल इसना चेंज हो गया कलर, ठीक है। इसी चुन कर सा जी 3 टमाटर पाऊना, 3 टमाटर संभाई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
नमक है, ठीक है। इस में काला नमक बनी होनी है, बड़ी मजेदार चटनी बनी। काला नमक पाया, फिर मैं पाया जी है सुक्का धनिया थोड़ा जिहा, उस बाद एक मैं सब्ज मिर्च पाई छोड़नी है, ये बारीक है चंगी तेज होनी। हुण इसकी असां छुट्टी करनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जड़ा ये भी डब्बे वाला नहीं, ताज़ा कराना नहीं है, ठीक है। तुसां कोल हो बहुत सारे तो मैं तुसें खिलावां, पर चलो तुसां तक्की गई जरा मजा एंजॉय करी कि नहीं आए। चलो जी हूँ असां करने आ इसकी मिट्टी निकोली भाई किन्ने आ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जी करने आ। ये तो खुद सोचो कि कीमा कितना मजेदार हो सी। तो कीमे की शक्ल भी तो कामियां तुझे पता है खाने का मजा ही और है, ठीक है। तो ऑयल भी छोड़िया, इस सही मजेदार बनी गया सालन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जिस तरह जूं जूं ठंडा हो सी ना ते रंग छोड़। अच्छा ये जी मैं ना पार्ट 1 वीडियो असां इत्थे ही खत्म करने पे आ।